أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى موسى إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا صدق الله العظيم. سورة الإسراء کی آیہ نمبر 1-7 تک آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی گئیں. آیہ نمبر 1 جس میں نبی کریم علیہ السلام کے سفر معراج اور سفر اسراء کا ذکر ہے, اس کا بیان پچھلے پروگرام میں ہو چکا ہے. اب آیہ نمبر 2-7 تک آیات میں بنی اسرائیل کا ذکر ہے, اور اسی پر اس سورت کا دوسرا نام سورہ بنی اسرائیل بھی ہے. تو کچھ حصہ یہاں ذکر ہے اور کچھ اس سورت کے آخر میں بنی اسرائیل کا ذکر ہوگا. تو حق تعالی شانہ فرماتے کہ وَآتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ, ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی جس کتاب کا نام ہے تورات. تو معراج کے بعد تورات کے دینے کا ذکر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جیسے تورات موسیٰ علیہ السلام کو ان کے معراج کے موقع پہ ملی, ہر نبی کو معراج ہوتا ہے, یعنی ان کا ایک ایسا وقت ہوتا ہے جس میں وہ اللہ تعالیٰ کے بالکل قریب ہوتے ہیں. تو معراج کا حاصل اللہ کا تقرب ہے, اللہ سے ہم کلامی ہیں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ معراج دنیا میں کوہ طور پر ہوئی, اور کوہ طور پہ ہی ان کو نبوت ملی. کوہ طور ہی پہ اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ بات بھی ہوتی تھی, اور تورات جیسی باعظمت کتاب بھی ان کو کوہ طور پہ ملی. تو بتانا یہ ہے کہ جیسے تورات جیسی بڑی کتاب, کہ قرآن حکیم کے بعد سب سے بڑی کتاب تورات ہی ہے, باقی انجیل زبور اس سے اور پھر اس کے بعد صحیفے ہیں, یعنی جامع کتاب جس میں زندگی سے متعلق تمام احکامات موجود ہوں, تو تورات دوسرے درجے کی کتاب ہے. تو یہ کتاب موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی, اور یہ بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ سے بات بھی آمنے سامنے کی جائے, تورات جیسی کتاب بھی ملے. تو یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی عظمت شان کی دلیل ہے. لیکن پہلی آیت میں بتا دیا کہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام بہت بلند ہے, کہ ان کو جب معراج کرائی گئی تو زمین پہ نہیں, آسمانوں سے بھی اوپر, آسمانوں سے بھی اوپر لے جایا گیا. تو خیر یہاں موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے کہ ان کو کتاب دی, اور یہ کتاب تورات کیسی کتاب ہے؟ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ, اس کتاب کو بنی اسرائیل کے لیے باعث ہدایت اور رہنما بنایا.
कि उनकी फलाह और उनकी कामयाबी की जमानत क्या थी, तौरात पे अमल करो। और ये आया करीमा कुरान हकीम के बारे में एक तमहीद भी है कि कुछ आयात बाद में अल्लाह ताला कुरान हकीम के बारे में फरमाएंगे कि इन्ना हाज़ल कुरान यहदी लिल्लती हिया अक्वम, कि ये कुरान भी बिल्कुल सीधे रास्ते की रहनुमाई करता है। लेकिन तौरात तो बनी इसराइल के लिए रहनुमाई थी और कुरान हुदल लिन्नास पूरी कायनात इंसानी के लिए रहनुमा है। इसी से आप अंदाजा लगाएं कि कुरान हकीम की जामियत तौरात के मुकाबले में कितनी है। एक तो सारी अकवाम आलम के लिए रहनुमा है, एक कौम के लिए नहीं, वो एक कौम के लिए रहनुमा, और फिर ये ता कयामत रहनुमा है, कयामत तक। उसका सिर्फ एक दौर था, तौरात का एक दौर था रहनुमाई का, वो क्या था? जब तक कुरान नहीं आया था तौरात रहनुमा थी, कुरान आ गया तो उसका दौर खत्म हो गया। अब इतना तो हम मानते हैं कि वो सब किताबें सच्ची थीं, लेकिन अब वो काबिल अमल नहीं रही। काबिल अमल कौन सी किताब है? कुरान मजीद है। यानी उनके वो अहकाम जो अल्लाह ने कुरान के जरिए से मनसूख नहीं किए वो तो काबिल अमल हैं, लेकिन जिन अहकाम को कुरान मजीद के आने के बाद खत्म कर दिया अब वो काबिल अमल नहीं रहे। अब सिर्फ उसकी सदाकत पर ईमान रखना ही है और अमल सारे का सारा इस किताब के मुताबिक है। तो बहरहाल तौरात मूसा अलैहिस्सलाम को दी और वो तौरात बनी इसराइल कौम के लिए रहनुमा थी। तौरात के की तालीमात का खुलासा क्या है? हर चीज का खुलासा होता है ना, हर चीज का एक मक्खन होता है ना, हर चीज का एक निचोड़ और जूस होता है ना। तो तौरात के हजार हा अहकामात और तालीमात जो हैं उनका खुलासा क्या है, निचोड़ क्या है, वो अल्लाह ताला ने आयत के हिस्से में है, अल्लाह तत्तखिज़ू मिन दूनी वकीला। ये हासिल है तालीमात का कि लोगों मेरे सिवा किसी को कारसाज न बनाओ। बस ये खुलासा है, मेरे सिवा किसी को कारसाज न बनाओ, मेरे सिवा किसी को बिगड़ी बनाने वाला मत यकीन करो, मेरे सिवा किसी को हाजत रवा और मुश्किल कुशा न समझो, मेरे सिवा किसी को कादरे मुतलक जी आलिमुल गैब और सिफात का हामिल न समझो जो मेरी सिफात हैं। ये है हासिल। और कुरान हकीम की तालीम का हासिल भी यही है। जो पहली आयात पहली सूरतों जो नाज़िल हुई सबसे पहली सूरतें तो वो कौन सी हैं? सबसे पहले तो सूरह इकरा की पांच आयतें हैं, सिर्फ पांच आयतें हैं, सबसे पहली वही है। उसके बाद दूसरी वही क्या है? यायुल मुद्दस्सिर, ये छह सात आयतें हैं। उसके बाद तीसरी वही क्या है? यायुल मुज़म्मिल। तो तीसरी वही में अल्लाह ने फरमाया ला इलाह इल्ला हुआ फत्तखिज हो वकीला, ला इलाह इल्ला हुआ ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं, कोई माबूद नहीं, लायक इबादत नहीं, फत्तखिज हो वकीला, सो आप उसी को अपना वकील बना ले, उसी को अपना। तो कुरान हकीम की शुरू की वही में यही बात है कि वकील और कारसाज कौन है? सिर्फ अल्लाह। और यही तौरात, तो इससे समझ में आया कि अल्लाह ताला की तरफ से भेजी वाली तमाम तालीमात जो आदम अलैहिस्सलाम से चली मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सब तालीमात का एक लफ्ज में खुलासा क्या है? इत्तखिज़ो वकीला। इसी की तशरीह पर सारी बातें हैं, इसी की। अच्छा,
अब दूसरे अंदाज से अल्लाह ताला खिताब फरमाते हैं, और ये खिताब मुशरिकीन मक्का को भी है और बनी इसराइल को भी है, और फिर समझे कि हम सब के लिए है। वो ये कि ज़ुर्रियत मन हमलना मा नूह, ये ज़ुर्रिया से पहले लफ्ज या मुकद्दर है, असल में या ज़ुर्रियत मन हमलना मा नूह, उस अजीमुल मर्तबत पैगंबर की औलाद, ज़ुर्रिया औलाद को कहते थे, तो उस किसी की औलाद, उन लोगों की औलाद जिनको हमने नूह अलैहिस्सलाम जैसे पैगंबर के साथ कश्ती में बिठाकर नजात दी थी। तो मन से मुराद वो लोग हैं जो नूह अलैहिस्सलाम के साथ कश्ती में थे, मन से मुराद। तो उन लोगों की औलाद जिन लोगों को नूह अलैहिस्सलाम के साथ कश्ती में बैठ के नजात दी थी, तो उस कश्ती के सवार कितने 80-82 आदमी थे, और उनके लीडर, उनके रहनुमा हजरत नूह अलैहिस्सलाम थे। वो सब नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले लोग थे जो कश्ती में सवार थे, जो उनके ईमान नहीं लाने वाले थे वो सब के सब तूफान में डुबो दिए गए। तो ये जो कहा ज़ुर्रियत मन हमलना मालू, इसका मतलब यह है कि दोबारा दुनिया में जितने इंसान मौजूद हैं तो ये सिर्फ उस कश्ती के सवार लोगों की औलाद है कश्ती में। इसीलिए अच्छा, और कश्ती में सवार जो थे यूं तो 80-82 आदमी थे ना, लेकिन उनमें हजरत नूह अलैहिस्सलाम और उनके तीन बेटे भी थे। एक बेटा मोमिन नहीं था, जैसे आपको मालूम है और सूरह हूद में इसका जिक्र गुजर चुका है, तो वो तो काफिरों के साथ डूब गया। बीवी मुसलमान नहीं थी, वो भी डूब गई, लेकिन तीन बेटे आपके मोमिन थे, उनकी बीवियां भी मोमिना थी, साम, हाम और याफिस। तो रिवायात में है कि यूं 80-82 आदमी थे कश्ती में, लेकिन जब तूफान थमा, खत्म हुआ और कश्ती जमीन पे आके लगी और ये लोग जमीन पर उतरे, तो सबसे पहले रिहाइश के लिए, क्योंकि सब कुछ मिट गया था ना, सब कुछ मिट गया था, तो रिहाइश के लिए सबसे पहले बस्ती आबाद हुई, तो वो 80 अफराद की बस्ती थी। उसका नाम भी रखता ना समानी, समानी का माना 80 बस्ती का नाम ही, क्योंकि इतने लोगों में मुश्तमिल थी। तो अब ये लोग इस बस्ती में, जब एक बात तो कि जब बस्ती में आए, उतरे, तो जब कश्ती में सवार के गए थे तो सबकी जुबान एक थी, एक ही कौम थी, एक ही कौम थी, तो सबकी जुबान एक थी। जब उतरे तो 80 जुबानें हो गई एकदम ऑटोमेटिक, बगैर सीखे बगैर सिखाए, हर आदमी अलग जुबान बोलता है। अब बड़ी मुश्किल है कि हर आदमी की अपनी जुबान है, और ये कि दूसरे की समझता भी नहीं, तो सिर्फ ट्रांसलेटर कौन है? नूह अलैहिस्सलाम। नूह अलैहिस्सलाम ये क्या कहता है, ये क्या कहता है, उनको अल्लाह ने मौजूदाना सबकी जुबानें बता दी, बाकी हर एक की अपनी। तो खैर, जब तक नूह अलैहिस्सलाम रहे तो उनमें ये काम करता, फिर आहिस्ता आहिस्ता सीख गए ना लोग। तो एकदम जो जुबानों में, उससे पहले एक ही जुबान थी और अल्लाह ताला ने एकदम उनको चेंज कर दिया, एक बात। दूसरी ये कि कश्ती से उतरने के बाद ये लोग आबाद तो हो गए, लेकिन रफ्ता रफ्ता वो बाकी सारे लोग इंतकाल कर गए आपके बेटों के सिवा, बाकी जितने थे वो सब खत्म हो गए, उनकी कोई नस्ल नहीं चली, कोई उनकी औलाद आगे नहीं चली। दोबारा जो औलाद चली है ना, तो सिर्फ नूह अलैहिस्सलाम के तीन बेटों की। अब सारी दुनिया में जो औलाद है तो नूह अलैहिस्सलाम के तीन बेटों की, तो इसलिए हमारे दूसरे दादा जान नूह अलैहिस्सलाम है, और नूह अलैहिस्सलाम को इसीलिए आदम सानी भी कहते हैं, कि आदम अव्वल की औलाद तो तूफान में चली गई, उनसे जो बचे थे, फिर नूह अलैहिस्सलाम की औलाद से दुनिया आबाद हुई, वो आदम सानी है।
तो इसलिए अल्लाह ताला खिताब फरमाते हैं कि ज़ुर्रियत मन हमल्ला मालू, ए उन लोगों की औलाद जिनको हमने नूह अलैहिस्सलाम के साथ किश्ती में बिठा के नजात दी थी। यानी पता है उनको निजात क्यों दी थी, इन्नहू कान अब्दन शकूरा, इसलिए कि नूह अलैहिस्सलाम और उनके ऊपर ईमान लाने वाले शुक्रगुजार बंदे थे। इन्नहू नूह अलैहिस्सलाम कान अब्दन शकूरा, बहुत ही शाकिर, बहुत ही शुक्रगुजार बंदे थे। तो उनकी तालीमात से जो कश्ती में बैठे थे वो भी सब शुक्रगुजार थे। तो नजात किसको मिली? शुक्रगुजारों को मिली। और जितने नाशुक्र थे सब पे आजाब है, सब डूब गए। तो इस आयत में ये बात समझाई गई कि नजात शुक्रगुजारों के लिए है और नाशुक्र अल्लाह के आजाब का शिकार हो जाते हैं, दुनिया में हो जाते हैं। दुनिया में किसी मसलहत से अल्लाह ताला अगर उनको बचा ले तो आखिरत में जरूर तबाह और बर्बाद हो जाएंगे। नजात किसको मिलती है? सिर्फ शुक्रगुजार बंदे, इन्नहू काना अब्दन शकूरा। तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम अब्द शकूर थे, तुम उनकी औलाद हो और तुम्हें उनकी हिस्ट्री का भी पता है, तो फिर तुम नाशुक्रे क्यों बने फिरते हो अपने बाप या अपने दादा के नक्शे कदम पे चलो ताकि तुम्हें निजात हासिल हो। शफात वाली हदीस कि कयामत के दिन जब सब खलकत अल्लाह के हुजूर पेश होगी और कयामत के दिन सब लोग खड़े होंगे तो इंतहाई मुश्किल तरीन दिन होगा कयामत का। जैसे सूरह मुज़म्मिल में भी है, योम यजलुल्विल्दान शीबा, योम यजलुल्विल्दान शीबा, अस्समाउ मुनफतिरुन बिह, काना वादू मफूला। वो ऐसा सख्त और मुश्किल दिन होगा कि बच्चे बूढ़े हो जाएंगे, बच्चे बूढ़े हो जाएंगे। इसके दो मतलब आले इल्म ने लिखे, एक ये कि शिद्दत खौफ से, शिद्दत डर से जो बच्चे मरे हैं ना दुनिया में उन पे भी बुढ़ापा आ जाएगा। एक मतलब ये भी बयान किया है कि इतना लंबा दिन होगा कि बच्चे चलते चलते बूढ़े हो जाएंगे। तो लंबा भी होगा, 50,000 साल का दिन होगा जी, और ये कि खौफनाक और दहशतनाक भी होगा। तो कयामत की दहशत ऐसी है, मैंने शायद आपको बयान किया कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मोजजात में एक मोजजा क्या था, इहियाए मौता, मुर्दों को जिंदा कर लेते थे अल्लाह के हुक्म से। उनका वो उनको मोजजा दिया था, यानी जिंदा अल्लाह करते थे, लेकिन जब अल्लाह को मंजूर होता तो वो कहते थे कुम बिन इज़्निल्लाह, तो मुर्दा उठ देता था। तो आपने अपनी नबूवत की तस्दीक के लिए 4-5 मरे हुए किस तरह जिंदा किया, बाकी भी हुई, बल्कि एक दो तो काफी जिंदा, काफी दिनों तक फिर जिंदा रहे, कुछ जिंदा होके थोड़ी देर के बाद फिर मर गए। लोगों को यकीन नहीं आ रहा था कि ये हो सकता है, नहीं हो सकता। कहते थे हो सकता है जिनको आप उठाते हैं ये कोमे में हूं, मरे ही ना हूं, क्योंकि ये तो ताजा ताजा है ना, 2-3 दिन मरे हैं तो आपने कब्र पे कहते उठ गए, क्या पता मरा ही ना हो, या चारपाई पे पड़ा क्या पता मरा ही ना हो। तो किसी पुराने को उठा के दिखाए ना, तो नूह अलैहि सलाम ने फरमाया तुम कोई सबसे पुरानी कब्र जानते हो ना तो उस पर ले जाओ, जो सबसे पुरानी। तो कोई बूढ़ा आदमी था कौम में, उसने कहा मुझे मालूम है नूह अलैहि सलाम के एक बेटे की खबर, तो उससे पुरानी कौन सी खबर हो सकती है। तो नूह अलैहि सलाम की बेटे की एक कब्र कहता मुझे मालूम, कब मुझे उसी पर ले जाओ। तो वो बाहर लोग लेकर गए, तो नूह ईसा अलैहि सलाम ने वही कहा तुम बेज़निल्ला, तो एकदम कब्र फटी, तो उनके वो साहिबजादे बाहर आए, बाहर आए तो उन्होंने आते ही उन्होंने सवाल किया क्या कयामत कायम हो गई, इन कब्रों से तो जब निकले गए तो कयामत हो गई, इधर कुबूर उबो से रख। तो
आपने सुना कि कयामत कायम नहीं हुई, ये मेरा एक मोजज़ा है जो मैंने लोगों को दिखाना है। तो उन्होंने कहा, हदीसा से कहा, अच्छा ये बताइए आपकी दाढ़ी क्यों सफेद है? आपके जमाने में तो दाढ़ी सफेद नहीं हुआ करती थी, बाल सफेद नहीं हुआ करते थे, इसलिए कि बालों में सफेदी सबसे पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दाढ़ी में बाल सफेद हुआ है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम से पहले चाहे सदियां बीत जाए, जितनी भी उम्र हो जाए, बाल सफेद नहीं होते थे। पहला बाल हजरत ईसा इब्राहिम के, तो उन्होंने हैरत से देखा, तो अल्लाह से कहा, या अल्लाह ये क्या हो गया, ये चेंज कहां से आ गई? तो अल्लाह ताला फरमा कि ये इज्जत की निशानी है, ये बुजुर्गी की निशानी है। चलो खैर बाल वास है। तो पूछा कि आपके बाल कैसे? तो निका इस डर से, सफेद नहीं थे जब मैं मरा था तो काले ही थे, इस डर से कि कहीं कयामत कायम होगी, मुझे जो उठाया गया कितनी खौफनाक सूरत मुझ पे आता है, तारी होगी कि कयामत होगी तो एकदम मेरे बाल सफेद हो गए। तो अल्लाह तआला फरमाए, यौम यजल विल्दान शीबा, उस दिन बच्चे भी बूढ़े हो जाएंगे, तो कयामत का दिन ऐसा सख्त होगा। तो बारह सब लोग खड़े होंगे अल्लाह के हुजूर, तो एक जमाना बीत जाएगा, सब खड़े हैं, बैठ नहीं सकता कोई, तो सख्त परेशानी का आलम होगा, शिद्दत की गर्मी भी होगी। तो आखिर लोग सोचेंगे कि खड़े खड़े हैं तो कोई मामला हमारा तय हो जाए, इधर है उधर है कहीं, या तो खड़े खड़े क्या करेंगे? तो फिर एक कोई वफ्त, कोई ऐसा ग्रुप बनेगा कि जाओ भाई किसी मुकद्दस और बड़ी बुजुर्ग हस्ती के पास जाते हैं, हम तो नहीं बोल सकते, उनसे कहते हैं कि अल्लाह से दरख्वास्त करके तो हमारा फैसला करे, इधर उधर तो खड़े खड़े जमाना गुजर गया। तो सोचेंगे, कहेंगे इस काम के लिए सबसे मौजूं हजरत आदम अलैहिस्सलाम है, जो हम सब इंसानियत के बाप हैं, और अल्लाह ने उनको बड़ी इज्जत से नवाजा था, मस्जिद मलाइका बनाया, अपना खलीफा बनाया, पहले इंसान है, पहले नबी हैं, बड़ी खूबियां हैं। तो उनके पास जाके दरख्वास्त करेंगे कि आप दरख्वास्त करें अल्लाह ताला से कि हमारा फैसला हो, पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम माजरत करेंगे कि नहीं, मुझसे एक लर्जिश हुई थी, अगर मैं तुम्हारी बात करूंगा, मुझसे ही पूछ लिया तो मैं ये काम नहीं कर सकता, इसलिए तुम नूह अलैहिस्सलाम के पास जाओ, कि वो बड़े अजीम अल मर्तबा नबी थे और उन्हें तवील तरीन जमाने तक अल्लाह का पैगाम सुनाया 950 साल, और बड़े सब्र इस्तिकामत का मुजाहरा भी किया, और बड़े दर्जे के हैं, और उनकी दुआ पे उनकी कौम को भी अल्लाह ने खत्म कर दिया। तो उनके पास आएंगे तो उनको कहेंगे, ए नूह, आप पहले रसूल हैं अल्लाह के जिनको दुनिया में भेजा गया, ये आपसे पहले नबी गुजरे हैं, लेकिन रसूल का मकाम बहुत बुलंद होता है, तो बड़ी खिदमात है। साथ में ये भी कहेंगे, वक़द समाकल्लाहु अब्दन शकूरा, अल्लाह ने आपका नाम अब्द शकूर भी रखा है, कि आप बड़े शुक्रगुजार बनते हैं। वैसे नूह अलैहिस्सलाम का ये नाम नहीं है, लकब है, नाम भी मैंने आपको बताया था, अगर याद है तो, ये तो लकब है, नूह तो लकब है ना, जिसका माना रोना, बहुत रोते थे तो नूह लकब हो गया, पर नाम भी मैंने बताया था, याद नहीं है, अब्दुल गफ्फार नूह अलैहिस्सलाम का नाम, और नाम भी मुफस्सिरीन ने लिखे, लगे एक नाम अब्दुल गफ्फार और अब्द शकूर, ये तो कुरान मजीद में ये भी लकब है, उनकी शुक्रगुजारी की वजह से कि इतना तवील जमाने तक उन्होंने मसाइब पे सब्र किया, और ऐसे शुक्रगुजार बंदे थे कि हर काम छोटा बड़ा उस पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते थे, ये भी तो अब्द शकूर का। तो बार लोग कहेंगे, आपका लकब अल्लाह ने अब्द शकूर रखा है, तो इसलिए आप सिफारिश करें, लेकिन वो भी माजरत कर लेंगे और कहेंगे खलीलुल्लाह के पास जाओ, वो भी मदद करेंगे, कहेंगे कि मूसा कलीमुल्लाह के पास जाओ, वो भी मदद करेंगे, कहेंगे ईसा रूहुल्लाह के पास जाओ, वो भी मदद करेंगे, कहेंगे मोहम्मद रसूलुल्लाह के पास जाओ। तो ये काम
रहमते आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर अंजाम देंगे, और इसका नाम है शफात कुबरा, सबसे बड़ी शफात जो सारी इंसानियत के लिए आप करेंगे। तो बहरहाल इस आयत करीमा में ये बताया गया कि ए मुशरिकीन, ए आले किताब, तुम उन लोगों की औलाद हो जिनको उनकी शुक्रगुजारी की वजह से अल्लाह ताला ने नजात दी, ना शुक्रों को खत्म किया। तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम की औलादों कम अज कम बाप के मिशन को समझो, उसका तर्ज जिंदगी इख्तियार करो कि तुम्हें नजात मिले। इस्लाम में बाद जो बुनियादी नौइयत की चीजें हैं इबादत बदनी के अलावा, इबादत बदनी में भी अरकान है, नमाज रुकन है, रोजा रुकन है, ठीक है ना, हज रुकन है, और इबादत माली में भी एक बहुत बड़ा रुकन है जकात। लेकिन इसी नौइयत की इबादत कल्बी भी हैं, दिल की इबादत। तो दिल की इबादत में सब्र है, ये भी फर्ज है, और कुरान हकीम में कई जगह में अल्लाह ताला ने सब्र करने का हुक्म दिया है। इसी तरह कल्बी इबादत में दूसरी अहम वो शुक्र है। तो शुक्र, सब्र, अल्लाह की निशानियां जो उसकी दीन की निशानियां हैं, उनकी ताजीम, उनकी इज्जत, उनका एहतराम, तो ये चीजें इबादत है। इसी तरह अल्लाह ताला की जात पे तवक्कल, भरोसा, ये कलबी इबादत हैं, और ये भी नमाज रोजे की तरह फर्ज हैं, फर्ज ऐन है कि ये काम करें। तो शुक्र भी फर्ज ऐन है, ये किया जाए। शुक्र के तीन मदारिज हैं, यानी तीन तरीके से अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा किया जा सकता है। एक जुबान से किया जा सकता है, और जुबान से सबसे बेहतरीन कलमा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। हर नेमत पे जब आप कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह तो उस नेमत का शुक्र अदा हो जाता है। यानी आप अशुक्रुलिल्लाह भी कह सकते हैं, शुक्र का लफ्ज भी, लेकिन सबसे प्यारा लफ्ज, जामे लफ्ज है ना, अल्हम्दुलिल्लाह जी। इसीलिए जनाबे रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की नेमतों के मिलने पे हमेशा अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआओं में अल्हम्दुलिल्लाह की बड़ी कसरत है जी। फरमाया कि खाना खाओ तो शुरू करो बिस्मिल्लाह, जब खत्म हो जाए तो इस नेमत का शुक्र अदा करो अल्हम्दुलिल्लाह, और जिसने खाने पर अल्हम्दुलिल्लाह का कलमा कह दिया उसने खाने की नेमत का शुक्र अदा कर दिया। अब अल्लाह नहीं पूछेंगे उस नेमत के बारे में जी। ऐसे ही फरमाया कि जब नया कपड़ा पहनूं तो उसकी दुआ में क्या है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कसानी हाजा, सब तारीफ अल्लाह के लिए हैं जिसने ये लिबास मुझे पहनाया, तो ये लिबास का शुक्र अदा हो गया। और एक अमली शुक्र है, अमली शुक्र यह कि पहला जोड़ा खैरात कर दो, जब नया मिला है तो जो उतारा है ये अमली शुक्र है। इसी तरीके से पानी पियो तो अल्हम्दुलिल्लाह, नींद के बाद उठो तो अल्हम्दुलिल्लाह। देखो अल्हम्दुलिल्लाह कितनी दुआओं के आगाज में है, और ये उन नेमतों का शुक्र है। इसी तरीके से ये तो लफ्जी शुक्र जुबान ही है ना, और अमली शुक्र ये है कि वो नेमत अगर काबिले तकसीम है, काबिले तकसीम है, और कोई हाजतमंद है तो वो नेमत उसको भी कुछ दीजिए, उस नेमत से उसको भी फायदा पहुंचाइए। ये नहीं कि सिर्फ आपने अल्हम्दुलिल्लाह कह दिया और हाजतमंद की हाजत पूरी नहीं की, तो ये ऐसी बात नहीं है। तो दोबारा एक है जुबान से शुक्र, जिसके लिए बेहतरीन कलमा अल्हम्दुलिल्लाह है, और एक है अमली शुक्र कि आपको जो नेमत मिली है, कि जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसको कोई, जिस आदमी को अल्लाह ताला दूध देने वाला कोई जानवर दे तो वो कभी कभी उसका दूध पड़ोसी को और गरीब को भी दे दिए करे, ये इसका
होगा, हमारी शुक्र हो जाएगा। इसी तरीके से खाना, इसी तरीके से बाकी नेमतें। और एक है कल्बी, दिल का शुक्र, दिल से देने वाले की ताजीम और देने वाले की मोहब्बत अपने दिल में महसूस करे, तो ये दिल का शुक्र है। तो शुक्र तीन तरीके से अदा होता है, जुबान से, दिल से और अमल से। हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का नाम सुना होगा आपने, वो बहुत बड़े औलिया इकराम में से, साले बंदों में से गुजरे हैं। वो फरमाते हैं कि मैं जब छोटा था, 6-7 साल 8 साल मेरी उम्र थी, तो मैं अपने मामू जान हजरत सिर्री सकती रहमतुल्लाह अलैह की मजलिस में, उनके जेर तालीम और जेर तरबियत था, उनके मामू भी थे, इनके मुरब्बी भी थे। तो एक दिन उन्होंने मुझसे सवाल किया कि जुनैद शुक्र किया है, यानी मेरा इम्तिहान है कि शुक्र किया है। तो मैंने कहा कि हजरत शुक्र यह है कि अल्लाह की नेमत को उसकी नाफरमानी में इस्तेमाल न किया जाए। अल्लाह जो कोई नेमत दे उसको ऐसी जगह इस्तेमाल न करें जहां इस्तेमाल से मना किया है। तो शुक्र की कितनी बड़ी जामे तारीफ होगी। तो उन्होंने हैरत का के चुने है, ये जवाब तूने कहां से सीखा? कही आपकी सोबत में जो रहता हूं, आपकी जो जहरे तरबियत हूँ, आपकी जो जहरे तालीम हूँ, तो आप ही से सीखा है। तो वारा ये भी शुक्र है कि अल्लाह की दी हुई नेमत को उसकी इताअत में सर्फ किया जाए और उसकी नाफरमानी में सर्फ न किया जाए। अगर उस नेमत को नाफरमानी के काम में लगा दिया तो ये नाशुक्री हो जाएगी, और उस काम में लगाए जिसमें लगाने का हुक्म है तो ये खुद उस नेमत का शुक्र हो जाएगा। आप देखिए बड़ी कितनी नेमत है, आप तिलावत कर रहे हैं तो ये शुक्र अदा हो रहा है, लेकिन आप किसी हराम को देखेंगे तो नाशुक्री हो जाएगी। पांव कितनी अच्छी नेमत है, मस्जिद की तरफ आए हर कदम पे आपका सवाब लिखा जाता है, उठता है कदम सवाब लिखा जाता है, रखते हैं तो गुनाह मिटता है, सवाब है। मगर यही पांव अगर किसी नाजायज काम की तरफ चले, यही हाथ, यही कान गलत चीज सुने, तो ये इन नेमतों की नाशुक्री है। हजरत साल रहमतुल्लाह भी अल्लाह के नेक बंदों में से, उनसे किसी आदमी ने शिकवा की कि हजरत बड़ी ही मुश्किल में फंस गया हूं। तो क्या हुआ? कहा जी चोर आया और सब कुछ सफाया करके ले गए। चोर आए रात को तो सब कुछ ले गए। उन्होंने फरमाया शुक्र कर। शुक्र कर का शुक्र कर, शैतान ने दिल से ईमान तो नहीं छीना ना? अगर शैतान आके दिल से ईमान में गड़बड़ पैदा करता, वहां नकब लगाता और चोरी करता ईमान, तो खसारा मियां ये था, ये कोई बात नहीं, ये मिल जाएगा। जिसमें तू इतना ज्यादा परेशान है, ठीक है नुकसान तो है पर इसकी तलाफी हो जाएगी। ईमान जैसी चीज तो बड़े लोगों की नजरें भी बड़ी दूर होती है, हमारी नजरें तो है ही इस चीज पर है, और ये सबसे बड़ा खसारा है। ईमान बचता ही नहीं बचता, सीधा या नहीं सीधा अमल होता है ये तो दूर की बात है, लेकिन उनकी नजरें उस पर है कि वो बच गया ना, वो सलामत है, बस सब खैर है, अल्लाह का शुक्र अदा कर। वो उसमें खराबी हो जाती ना ईमान की, तो असल खसारा होता। उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह की खिदमत में एक वफद आई, जब वो अमीरुल मोमिनीन बने तो आपको पता कि उनके अमीरुल मोमिनीन से बहुत बड़ा इनकलाब आया, एकदम हुकूमत का नक्शा कहीं से कहीं बदल के रख दिया। तो उस जमाने में मुख्तलिफ इलाकों से खिलाफत की बेयत करने के लिए, ये वोटन का जमाना तो नहीं था ना, तो बेयत के लिए वफूद आते थे हर बड़े शहर से, हर इलाके से, वो अपनी पूरी बिरादरी की तरफ से आकर बादशाह की इताअत की बेयत करते थे। तब वक्त आया तो उनमें एक कम उम्र लड़का जो था ना, उसने अपने वफ्द की तरफ से अमीरुल मोमिनीन से बात की शुरू की। एक बड़े बुजुर्ग भी बैठे थे, एक नौजवान,
تو امیر المومنین نے حیرت سے کہا کہ میاں تم میں کوئی بڑا بولنے والا نہیں؟ تو اس نوجوان نے کہا حضرت اگر بڑے ہی کی بات ہوتی تو پھر آپ سے بڑے موجود تھے، آپ کو کیا ضرورت تھی خلیفہ بننے کی؟ اگر بڑے ہی نے بات کرنی ہے تو پھر آپ سے بھی تو ماشاء اللہ عمر میں بڑے موجود ہیں، آپ کیوں خلافت مت مگن؟ تو بات عمر کی بڑائی کی نہیں ہے، المرء باصغره کا آدمی دو اپنی چھوٹی چھوٹی چیزوں کی وجہ سے آدمی ہوتا ہے، لمبے چڑھنگے یا عمر سے نہیں، دو چھوٹی چھوٹی، اما بالقلب و اما باللسان، یا دل یا زبان. اس سے تو اچھا چلو وہ بولو گیا، کہا بولو کیا کہتے ہیں؟ اس نے کہا جی ہم اس لیے نہیں آئے کہ کوئی حاجت مند ہے اور آپ سے کوئی حاجت براری کے لیے آئے ہوں، اللہ کے فضل سے آپ کا نظام حکومت اور نظام خلافت اتنا عدل و انصاف پر ہے کہ ہر آدمی کا حق اس کو گھر میں ملتا ہے، ہمیں ہمارے حقوق بالکل پورا ٹھیک ملتے ہیں، ہم کسی حق طلبی کے لیے آپ کے پاس نہیں آئے. اور ہم اس میں بھی نہیں آئے کہ ہم کوئی خوف زدہ ہیں، آپ سے کوئی سیکورٹی مانگتے ہیں، بلکہ آپ کے عدل و انصاف کی وجہ سے پورا ہمارا ایریا پرامن ہے. تو امن بھی ہے، سلامتی بھی ہے، اور سارے حقوق بھی پورے مل رہے ہیں. کہ پھر یہ دونوں باتیں تو پھر آنے کی کیا ضرورت ہے؟ کہ جی آئے ہیں آپ کا شکر ادا کرنے کے لیے، آئے ہیں آپ کا شکر ادا کرنے کے لیے. اسی کے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو بندوں کا شکر ادا نہیں کرتا نا تو وہ اللہ کا شکر گزار بھی نہیں بن سکتا. اس لیے کہ بندوں کی طرف سے عنایت مہربانی تو سامنے ہے نا، جو سامنے دیکھ کر کسی محسن کا احسان نہیں مانتا تو جو آنکھوں سے غائب کے محسن کا احسان کیسے مانے گا؟ تو چونکہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایک عادل خلیفہ کی حیثیت سے ہم پر مقرر کیا ہے اور الحمدللہ آپ کے آنے سے سارے مسئلے حل ہو گئے ہیں، تو ہم شکریہ کے لیے آئے ہیں. تو بہرحال شکر ایک بہت بڑی نعمت ہے، یہ دنیا میں بھی کوئی احسان کرے تو اس کو بھی شکر ادا کرنا چاہیے، اور پھر اس کو محسن جس نے بنایا ہے، اصل محسن تو وہ ہے. یعنی دنیا والوں کے دلوں میں احسان کے جذبات خود تو نہیں پیدا ہوئے نا، اللہ نے پیدا کیے ہیں، اور دنیا میں لوگوں کو کسی پر مہربان کسی نے بنایا ہے نا، تو پھر اس ذات کا بھی شکر ادا کرے اور ان کا بھی کرے کہ جن کے ذریعے سے اس کے احسانات ہو رہے ہیں. تو انہ کان عبدا شکورا، حضرت نوح علیہ السلام کیا تھے؟ اللہ کے شکر گزار بندے تھے. تم ان کی اولاد ہو تو باپ کے مشن پہ چلو، تم تو غلط رستے پہ یعنی چل پڑے ہو. اس کے بعد اللہ تعالیٰ اب اگلی چند آیات میں بنی اسرائیل ہی کی ناشکری کے دو واقع ذکر فرماتے ہیں. ویسے ان کی ناشکری کے کئی واقعات ہوئے ہیں، اور ناشکری کی پاداش میں ان کو کئی مرتبہ سزائیں ان کو ملی ہیں، لیکن یہاں دو اہم واقعات اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں. کہ دیکھو تعلیم تو یہ ہے کہ شکر گزار بندے کے اولاد ہو تو شکر گزار بنو، لیکن ناشکری کی تو اس دور میں ناشکروں کا جو انجام ہوا ہے وہی حال ناشکرے کا ہوگا. اور پھر فرمایا کہ تمہاری ہسٹری میں دو دفعہ تم بڑی ناشکری کرو گے. ان کو بتا دیا پہلے کہ دو دفعہ تم ناشکری کرو گے اور دونوں دفعہ میں تمہیں سخت ترین سزا دوں گا. یہ چونکہ دو بڑے واقعات ہیں اس لیے دو یہاں ذکر کیے. مفسرین کہتے ہیں کہ ان کی تاریخ میں چھ بڑے واقعات میں جو ان دو سے ذرا کم ہیں لیکن ہیں چھ ہیں وہ، اور ان چھ کے علاوہ اور بہت زیادہ ہیں، لیکن یہ چھ بڑے ہیں اور چھ میں پھر یہ دو یہاں ذکر ہیں یہ بہت بڑے ہیں. تو وقضینا الی بنی اسرائیل فی الکتاب، دیکھو
وَقَضَيْنَا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ. قَضَيْنَا کا اصل معنی تو اپنا فیصلہ کرنا، لیکن آپ فیصلہ مانس نہیں ہے، بلکہ یعنی وحی بھیجنا ہے. ہم نے بنی اسرائیل کو وحی بھیجی فی الکتاب، کتاب تورات میں، یعنی یہ پیشن گوئی کے طور پر کہ آگے چل کر بنی اسرائیل اس قسم کی خرابیوں میں پیدا ہوں گی، ایسی ان کو پھر سزا ملے گی. تو یہ تورات میں باقاعدہ پہلے سے یہ پیشن گوئیاں دونوں موجود ہیں. قَضَيْنَا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ، بنی اسرائیل کے لیے ہم نے وحی بھیجی کتاب میں، کیا؟ لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ، کہ اے بنی اسرائیل تم ضرور اس زمین میں دو مرتبہ فساد مچاؤ گے، ناشکری کرو گے، فساد مچاؤ گے، قانون توڑو گے، اللہ کی نافرمانیاں کرو گے، امن و امان کو تہو بالا کرو گے. دو دفعہ ایسا تمہاری ہسٹری میں آئے گا، یہ پہلے کی پیشن گوئی ہے. وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَبِيرًا، اور تم بہت بڑی سرکشی کرو گے، معمولی نوعیت کی نہیں، بہت اونچی اور بہت بڑی سرکشی کرو گے. تو پھر کیا ہوگا؟ ان دونوں مرتبہ قانون شکنی اور ناشکری کے بدلے میں کیا ہوگا؟ یعنی دونوں مرتبہ تمہیں نقد سزا دنیا میں ملے گی. نقد آگے والی تو آگے کو دیکھیں نا، نقد. تو فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا، جب ان دونوں میں سے پہلی مرتبہ کا وعدہ آ گیا، وعدہ کا معنی وقت، یعنی دونوں ناشکریوں میں سے جب پہلی ناشکری کا وقت آیا اور تم نے ناشکری کی، تو کیا ہوا؟ بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ، تو ہم نے تمہاری سرکوبی کے لیے، تمہاری سزا کے لیے اپنے کچھ بندے بھیجے، اپنے کچھ بندے بھیجے، اولی باسن شدید، سخت لڑاکا قسم کے جنگجو. بس جنگ کو کہتے ہیں شدید، سخت سخت جنگجو. اپنے بندے ہم نے تمہاری سرکوبی کے لیے، سزا کے لیے بھیجے. وہ جب آئے تو ایسے آئے کہ فجاسو خلال الدیار، وہ تمہارے گھروں کے اندر گھس گئے، تم میں ہمت نہیں تھی کہ باہر نکل کے ان کا مقابلہ کرو، تم بھاگ کے گھروں میں گئے اور وہ گھروں میں تمہارے پیچھے گھس گئے اور تمہیں گھروں میں پکڑ پکڑ کے ختم کیا. وَكَانَ وَعْدًا مَفْعُولًا، اور یہ وعدہ ہو چکا، یعنی طے شدہ بات ہے، ایسا ہونا ہے، ایسا ہونا ہے، یہ تو اس وقت میں کہا نا، اور پھر بعد میں ہو چکا. تو جو چیز یقینی طور پر ہوتی ہے نا، تو قرآن میں سے کہتا ہے وعدا مفعولا، یہ وعدہ سمجھو کہ ہو چکا ہے، یعنی اتنا یقینی ہے کہ ہوگا تو بعد میں، لیکن یقینی اتنا ہے کہ اس میں رد و بدل نہیں. جیسے کہ ہوئی ہوئی بات یقینی ہوتی ہے، تو یہ آنے والی بات بھی اتنی یقینی ہے. یہ پہلا واقعہ ہوا. تو یہ واقعہ کب ہوا؟ تو ظاہر بات ہے کہ یہ تورات کے نزول سے بہت بعد کی بات ہے. تو بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے ترقی دی، عروج دیا، بڑھے، اور فلسطین ان کا مرکز تھا، بیت المقدس کے آس پاس یہ لوگ آباد تھے، بہت بڑا ان کا شہر، آبادی لاکھوں کی تعداد میں، اور بیت المقدس کا قرب، بیت المقدس جس کے بارے میں اوپر آج نا بارک نہ ہو لہو، ایک مبارک ایریا، دنیا آخرت کے لحاظ سے وہ زمین بابرکت، انبیاء کرام کا مسکن، انبیاء کرام کا مدفن، قبلہ اول وہاں پر. تو اس حالت میں آباد تھا، بڑے خوشحال، ٹھیک ٹھاک، لیکن اللہ کی قانون شکنی کی فساد مچایا، اور قانون اللہ تعالیٰ کے توڑے. تو وہ اتنی حد تک پہنچے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو پھر ختم کیا. تو بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادَ اللَّهِ، ہم نے کچھ اپنے بندے تم پر بھیجے. بندے کا لفظ تو قرآن مجید میں زیادہ تر، اور پھر اپنے بندے کا لفظ تو زیادہ تک نیک بندوں پہ استعمال ہوتا ہے،
جیسے اوپر ہوئے نا اسرا بے عبدی ہی, اللہ راتوں رات لے چلا اپنے بندے کو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اور قرآن حکیم میں جہاں بھی آتا ہے تو آپ دیا عباد و عباد الرحمن, رحمان کے بندے. تو اصل میں یہ لفظ انہی پہ بولا جاتا ہے جو بندگی کرتے ہیں, لیکن تخلیق کے لحاظ سے تو سب مخلوق ہی اللہ کی بندے ہیں نا, سب انسان اللہ کے بندے ہیں. جو بندگی نہیں کرتے وہ بھی بندے ہیں, جو کرتے ہیں وہ بھی بندے ہیں. تو زیادہ تر یہ لفظ تو بندگی کرنے والوں ہی کے لیے بولا جاتا ہے, لیکن کبھی کبھی بندگی نہ کرنے والوں کے لیے بھی عباد کا, جیسے کہ یہاں پر, کیونکہ یہ جن لوگوں کا ذکر ہے یہ کافر اور مشرک اور ظالم تھے, پھر بھی اللہ کا ہمارے بندے ہیں. اگر بندے تو اللہ ہی ہیں, کیا جیسے بھی ہیں. تو ہم نے ان پر اپنے بندے بھیجے. یہ کون تھے؟ یہ آشوری اور کلدانی, یعنی بابل کے اندر ان کی حکومت تھی. قوم کے لحاظ سے یہ آشوری اور کلدانی تھے, بابل ان کا پایا تخت اور حکومت تھا جو عراق میں ہے. اور اس وقت ان کا بادشاہ انتہائی ظالم اور صفاق بادشاہ تھا, بخت نصر, اس کا نام بخت نصر. جی, تو اس نے دیکھا کہ فلسطین میں بہت دولت ہے, بڑا مال ہے, اور وہ لوگ عیش و عشرت کے دل دادہ ہیں, کیونکہ جب مال عیش و عشرت کے سامان بڑھ جاتے ہیں, طاعت عبادت میں لوگ نہیں ہوتے تو وہ اندر سے بودے ہو جاتے ہیں, پھسپھسے, اوپر سے شکل و صورت تو توانا لگتی ہے, طاقتور لگتے ہیں, لیکن اندر سے عیاش قومیں اندر سے کمزور ہوتی ہیں. تو انہوں نے دیکھا یار یہ دولت میں تو بہت زیادہ ہے اور عیش و عشرت میں ہے, یہ ہمارے سامنے کھڑے نہیں ہو سکتے, ان کو تو لڑنا آتا ہی نہیں ہے. تو یہ سمجھ کے اس شخص نے, اور ادھر سے اللہ تعالیٰ کا وعدہ پورا ہو گیا تھا, تو وہ لوگ وہاں سے چلے اور ایسے بیت المقدس پہ آ کر انہوں نے حملہ کیا یروشلم پر, کہ فجاسو خلال الدیار, یعنی آئے تو ان کی ہمت ہی نہیں تھی کوئی سامنا کریں, کبھی تیاری نہیں کی تھی, اسلحہ بنائیں, کوئی ٹریننگ کریں, کوئی فوج بنائیں, دشمن کتنا عیاش کو کیا ہوتا ہے. تو اچانک جب یہ جنگجو قوم آئی تو ہمت نہ ہوئی, وہ گھروں میں گھسے تو یہ پیچھے گھسے, اور اتنی عبرتناک ان کو سزا دی کہ 40 سے کوئی 70,000 تو ذبح ہی کر ڈالے, بیت المقدس کی گلیوں میں خون بہا دیا, عمارتیں توڑ دی, اور بیت المقدس جو اللہ کا گھر تھا اس کو بھی بالکل توڑ پھوڑ دیا, تو رات جتنی کتابیں ملی سب کو جلا ڈالا. اور ہیکل سلیمانی جو حضرت سلیمان علیہ السلام نے تعمیر کیا تھا اس کو ہیکل کہتے ہیں, ٹھیک ہے نا. ہیکل سلیمانی آپ کو پتہ ہے کہ وہ کتنی قیمتی عمارت آپ نے تعمیر کی تھی, جنات سے تعمیر کرائی تھی, سورہ سبا میں اس کا ذکر آئے گا. تو دنیا بھر سے قیمتی پتھر لائے گئے اس کے اندر لگانے کے لیے, اور زر و جواہرات جنات سے سمندروں کے اندر سے نکال نکال کر, جواہرات ہیرے زمین کے سینے چیر چیر کر جنات سے یہ مشکل کام لیا. تو دنیا بھر کی جو یہ جیسے کہ دولت تھی نا, وہ بیت المقدس کی عمارت میں انہوں نے لگے تھا دیتے سلیمان صاحب, تو ایک اسلام بڑی شاندار عمارت, ان ظالم اس کو توڑ پھوڑ دیا. اور جتنا وہاں سرمایہ تھا, دولت تھی جو عمارت پہ لگی تھی یا وہاں جمع تھی, وہ سب سامان لوٹ کر بابل لے گئے. 170,000 بیل گاڑیوں پر سارا مال لدوا کر بیت المقدس سے بابل, اور کوئی 70,000 کے لگ بھگ جو لوگ بچ گئے تھے مرد عورتیں, ان کو قیدی, جنگی قیدی بنا کر کے سال کے کبار سے خدمت لیں گے, کام لیں گے. تو جو قتل سے بچے غلام بنا کے رہ گئے, جو قتل ہو گئے قتل ہو گئے, سارا سامان بھی لوٹ کر لے گئے.
और ये दौर कोई 70 साल से एक सदी तक कर रहा गुलामी का, तो मामूली नहीं, एक सदी तक वो उनके गुलाम रहे और ये पूरा शहर मिसमार रहा। तो अल्लाह ताला ने इसका यहां पर जिक्र फरमाया, ठीक है, ये हुआ। और सुम्मा रददना लकुमुल कर्रा, इसी पर वो एक वाक्य जिसका जो तीसरे पारे में गुजरा, हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम का, आपको कई दफा सुनाया है कि वो कहीं उस जमाने में, वो भी नबी थे और दानियाल अलैहिस्सलाम नबी थे, तो ये कुछ अंबिया भी इनके करतूतों की वजह से, बात न मानने से ये अंबिया भी इन कैदियों के साथ कैद होकर गए। मतलब कि कौम जब अक्सरियत बिगड़ जाती है ना, तो थोड़े अच्छे लोग भी हो ना तो फिर बात नहीं होती, अल्लाह के फैसले तो अक्सरियत पे होते हैं। कम से कम कामयाबी के लिए 60% 70% लोग ठीक हो ना, तो 20-30% अगर गलत हो तो कौम कामयाबी दर जाती है, लेकिन 10% 20% ठीक है और 80% खराब है तो वो कौम कभी तरक्की नहीं करती। तो इधर क्या, अब नबी भी मौजूद है, ये नहीं एक नहीं कई नबी मौजूद हैं, लेकिन कौम जब सारी बिगड़ गई तो अल्लाह का ये अजाब आया। और दुनिया के लिहाज से वो अंबिया इकराम जो मासूम शख्सियात थे वो भी कैदी बना कर ले गए, उनको भी वहां पर जेल का सामना करना पड़ा। तो उज़ैर अलैहिस्सलाम भी थे, लेकिन हो सकता है उस वक्त कहीं बाहर गए हुए होंगे किसी दौरे वोरे पर। जब वो वापस आए तो उन्हें शहर का हाल देखा तो हैरत में, ओहो मैं कैसे छोड़ के गया था, ये क्या हो गया, कोई मुतनफ्फिस आदमी वहां नहीं, कोई इमारत सलामत नहीं। तो बेसाख्ता उनकी जुबान से निकला, अल्लाह युही हाजिल्लाबादा मोतिहा, इस शहर की बर्बादी से पता नहीं अल्लाह कैसे इसको दोबारा आबाद करेंगे, इस पर तो आबादी की कसूर दो। तो अल्लाह ताला ने उनको सुला दिया कि मैं तुझे आबाद करके दिखाऊंगा। तो वहीं रस्ते के किनारे उनको सुलाया, 100 साल वो सोते रहे, वो 100 साल भुगतते रहे, वो गुलामी भुगतते रहे, ये 100 साल सोते रहे, यहां तक कि उनको आजादी मिली, वापस आए, शहर आबाद हुआ पहले ही की तरह पूरा नक्शा। तब वो उज़ैर अलैहिस्सलाम को अंदर जगाया कि देख अब कैसे मैंने कर दिया। अच्छा खैर उसको अभी रहने दीजिए। तो भारत ये पहला दौर, ठीक है, अल्लाह ताला फरमाते हैं अब ये लोग गए तो वही मैंने कहा ना लगभग एक सदी के ये गुलाम रहे और गुलामी की जिंदगी में आखिर होश आवाज ठिकाने आए होंगे ना, ऐश वैश तो खत्म होगी ना, होश ठिकाने आए होंगे और कितनी अल्लाह से फिर दुआएं मांगी होंगी लोगों ने भी, और जो साथ नबी गए होंगे उन्होंने भी तो दुआएं मांगी ना अंबिया इकराम ने, तो ये सारी दुआएं, लेकिन कभी दुआएं बड़ी देर के बाद रंग लाती हैं। अब सदी भर ये लोग भी अल्लाह के सामने रोए होंगे, अंबिया इकराम भी ने भी दुआएं मांगी, तो एक सदी के बाद फिर इनकलाब आया। इनकलाब ऐसे आया कि पास की ईरानी हुक्मरानों को के दिल में अल्लाह ने डाला कि ये शख्स बड़ा जालिम है तुम्हारे पड़ोस में, तो तुम जरा इसको ठीक हो। तो उन ईरानी हुक्मरानों ने बाबल पे हमला कर दिया। दरअसल अल्लाह ताला ने उसको सजा देनी थी उसके जुर्म की, इसके इनके दिल में डाल दिया, हाल उसने छेड़छाड़ नहीं की थी, तो हमला किया और उनको कामयाबी मिल गई, ये खत्म हो गया, इसकी इख्तदार भी खत्म हो गया, वो काबिज हो गए बाबल पे, इराक पे थे, वो भी कोई मोमिन तो नहीं थे, लेकिन कभी कभी गैर मोमिनों से भी तो अल्लाह ताला कोई अच्छा काम ले लेते हैं ना। अब जब वो आए इस मुल्क में फातेह बनकर, तो उन्होंने देखा कि ये हजारों लोग जो हैं ये तो गुलामी की जिंदगी गुजारते हैं, उनसे पूछे क्या हुआ, कहा जी हमारे साथ ऐसा हुआ, तो कुछ दिल में तरस पैदा हो गया कि यार इन बेघर लोगों को आजाद करना चाहिए, सच्ची बात नहीं है। तो उन्होंने फातेह लोगों ने इन इसराइलियों को आजाद कर दिया कि जाओ अपने वतन, और यही नहीं उनका जो माल लूट के लाया था कहीं अपना माल भी साथ लेकर जाओ, बल्कि कुछ उनकी तामीरात में मदद भी पहुंचाई कि तुम्हारे शहर उजड़ चुका है तो चलो उसकी तामीर और उसकी तब्दीली के लिए भी हम तुम्हारे साथ हैं। तो ये सब लोग आजाद हो गए, गए माल भी लेकर गए और नए सिरे से आबोताब से बैतुल मुक़द्दस का शहर फिर आबाद हो गया।
اس کا ذکر فرماتے ہیں. ثم رددنا لکم الکرت علیہم, پھر ہم نے واپس لوٹایا ان بنی اسرائیلوں پر ان کا دور, کرا یعنی پرانا دور, پھر ہم نے ان پر پرانا دور ان کو واپس لوٹایا. اور امددناکم باموال بنین, اے بنی اسرائیل ہم نے تمہاری مدد کی مال دے کر بھی, اولاد دے کر بھی, وہ جو تمہارے نسل کشی ہوئی تھی, ہزاروں لوگ تمہارے قتل ہوئے تھے, ہم نے تمہیں اور اولاد دے کر تمہاری قومی زندگی بحال کر دی, قومی زندگی بحال کر دی, مال بھی وہ لوٹا ہوا واپس مل گیا اور بھی دے دیا, آدمی جو کم ہوئی تھا نا قتل ہو کر, ہم نے اور اولاد تمہیں دی, نسل بڑھی, تو تمہاری قومی زندگی پھر اسی اسٹیج پہ آ گئی. وجعلناکم اکثر نفیرا, اور ہم نے تم کو کر دیا بہت زیادہ نفری میں, نفری جانتے ہیں نا افراد, افرادی قوت میں ہم نے تم کو خوب بڑھا دیا اور تمہاری اس کمی کو ہم نے پورا کر دیا, پھر تم ایک جاندار زندہ قوم کی حیثیت سے یعنی بیت المقدس میں آباد ہو گئے, سب کچھ تعمیر بھی ہو گیا. اب یہ ہے, ایک دفعہ یعنی مار پڑ گئی اور مار کے بعد پھر تمہیں پہلی پوزیشن پہ ہم لے آئے. ان احسنتم احسنتم لانفسکم, اب اگر تم نیکی اور بھلائی اختیار کرو گے تو اپنا فائدہ ہے ہمارا. ان احسنتم, اگر تم نے نیکی اور بھلائی کا رستہ اختیار کیا, احسنتم لانفسکم, تو تم نے گویا اپنی جانوں کے لیے کیا, اس کا فائدہ خود تمہیں ملے گا احسان اور نیکی کا. وَإِنْ أَسَاتُمْ فَلَحَا, اور اگر اب تم نے دوبارہ نہ برائی کا رستہ لیا, فلحا, اس کا وبال بھی تم کو بھگتنا ہوگا پھر. تو دیکھو ایک دفعہ مار پڑ گئی ہے, اب سیدھے رہو گے اپنا فائدہ ہے, ہم بھی نعمتیں برساتے رہیں گے, ٹھیک ہے, لیکن پھر تم نے وہی پرانی روش اختیار کی تو پھر ہم بھی وہی روش اختیار کریں گے. تو کچھ زمانے تک تو بہرحال سبق یاد رہا اور یہ ٹھیک چلتے رہے, لیکن بات وہی ہے کہ جب وقت کافی گزر گیا اور عیش و عشرت کے سامان رہے تو پھر یہ پرانی روش پہ آ گئے, پھر وہی فساد, وہی حکم کا توڑنا, ساری چیزیں. تو فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ, جب اب دوسرا وعدہ آیا یعنی دوسرا ٹائم آیا تمہارے فساد کا, تو ہم نے ایک دوسری قوم اب تم پہ مسلط کی, لِيَسُوءُوا وُجُوهَكُمْ, تاکہ وہ تمہارے چہرے ہی بگاڑ ڈالے, تمہاری شکلیں بگاڑ ڈالے, ایسی قوم. وَلَيَدْخُلُ الْمَسْجِدَ, تاکہ وہ ظالمانہ طور پر پھر تمہاری مسجد میں داخل ہوں, کما دخل اول مرہ, جیسے پہلی مرتبہ مختار سے داخل ہوئے تھے, اب یہ دوسرے بھی وہی کریں گے جو انہوں نے کیا. وَلْيُتَبِّرُوا مَا عَلَوْا تَتْبِيرًا, اور تاکہ یہ چڑھ آئے ہلاکت کے لیے, تباہی کے لیے, جیسے وہ چڑھ کر آئے تھے. تو یہ دور ان کا پھر آیا جناب جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے, تو اس وقت بیک وقت گویا تین نبی موجود تھے, زکریا علیہ السلام جو حضرت ان کی والدہ کا خالو ہے, جی, یحییٰ علیہ السلام جن کے ماموں تھے ان کے, جی, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام, تین موجود تھے. ان ظالموں نے اتنا ظلم اختیار کیا کہ زکریا اور یحییٰ علیہ السلام کو تو شہید ہی کر دیا تھا بنی اسرائیل اپنے نبیوں سے, اور عیسیٰ علیہ السلام کے بھی در پہ تھے کہ ان کو بھی ختم کرنا ہے. تو ان کے خلاف بھی سازشیں چلتی رہی. خیر ان لوگوں کے خیال میں, عیسائیوں کے خیال میں, تو ان کو بھی انہوں نے تختہ دار پہ لٹکا دیا, لیکن ہمارا عقیدہ یہ کہ نہیں, ان کو اللہ نے سلامتی بچا لیا اور زندہ آسمانوں پہ اٹھا لیا, ان پہ ان کا داؤ نہیں چلا, ان کے خیال میں ان کو سلی پہ لٹکا دیا. تو یہ کتنا بڑا عظیم ظلم ہے کہ انبیاء کرام کے ساتھ ظلم کیا. ان کے ساتھ ظلم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ شریعت سے بالکل آزاد,
वो पाबंदियां गवारा नहीं करते थे जो अंबियाए कराम को, तो इस कदर ये लोग यानी जुल्म सितम पर आ गए। तो फिर क्या हुआ कि ईसा अलैहिस्सलाम के रफ़े आसमानी से काफी अरसा, कोई 70 साल या कोई एक सदी के बाद की बात है कि इन पर टेटस रूमी ने हमला किया। रूम का एक बादशाह, इधर करी, रूम का एक बादशाह था टेटस जी, वो असल में न यहूदी था न ईसाई, वो लामदन किस्म का था। तो अब बनी इसराइल में दो कौमें थे, यहूदी ईसाई, पहली मरतबा सिर्फ यहूदी थे ना, ईसा अलैहिस्सलाम का जमाना नहीं था। अब इस दौर में दोनों कौमें, यहूदी भी और ईसाई भी है कुछ, लेकिन इन यहूदियों ने उन ईसाइयों पर भी बड़ा जुल्म मचाया था, क्योंकि जब ईसा अलैहिस्सलाम के दुश्मन है तो उनके मानने वालों के दुश्मन तो है, उनके साथ भी बड़ी ज्यादती की बनी इसराइली बनी इसराइल के साथ। तो जब टेटस ने देखा कि आपस में भी लड़ रहे हैं और ये लड़ने के काबिल भी नहीं, अय्याश हैं, अय्याश कौन क्या लड़ती है, अय्याश हैं, लड़ने के काबिल भी नहीं है, दौलत भी बेशुमार है, तो वही निगाहें जो मुख्तलिफ ने डाली थी वही उसने डाली कि ये तो बड़ा अच्छा मौका है इनको शिकार करने का, इनमें तो सकत नहीं है। एक तो आपस में, जब आपस में कौमें लड़ती है ना तो उनकी ताकत खत्म हो जाती है, फिर बाहर वाले हमला करते हैं। तो उसने ऐसा शदीद हमला किया जैसे मुख्तसर हसन ने किया था, वही हशर किया इनका जो मुख्तसर हसन ने किया था, सारा माल भी लूट के ले गया, कत्लो गारज भी कर दी सब कुछ। तो अल्लाह ताला उसका जिक्र फरमाया। तो ये दौर फिर कैसा रहा, तो ये दौर चलता रहा, बीच में वो चार वाकयात फिर और भी हुए, तो ये दौर चलता रहा यहां तक के रूम का एक नया बादशाह पैदा, कुस्तुंतीन, उसने ईसाइयत इख्तियार कर ली, ईसाई बन गया, ला मजहबियत से ईसाई बन गया। उसके ईसाई बनने से ईसाइयों के दिन तो फिर गए, उनको तो वो हाकिम मिल गया, बादशाह मिल गया, और वो था भी मतलब कि मजहबी किस्म का, तो ईसाइयत अब उनकी उसके जेर तहत यानी मजबूत होगी, परवान चढ़ गई। लेकिन यहूदी इनको कभी इख्तदार नहीं मिला, ये हमेशा ही जलील होते रहे, जलील होते रहे, जलील होते रहे, इनको कभी, उनके दिन तो फिर गए इनके नहीं। आसा रब्बुकुम अय्यरहमकुम, अब फरमाया ये दूसरी मरतबा ऐसा हुआ, अब भी हो सकता है कि तुम्हारा रब तुम पे रहम करे, अब भी तुम सीधे रस्ते पे आ जाओ तो इम्कान है तुम्हारा रब तुम पे रहम करे, लेकिन मैं इन उत्तम उदना, अगर तुमने दूसरी मरतबा के बाद फिर पुरानी रवश की तरफ मुड़े, उदना हम भी सजा देने के लिए पलट जाएंगे। अगर सीधे हो गए तो हो सकता है कि अल्लाह तुम पे रहम करे, तुम्हारे दिन फेर दे, लेकिन इन हो तुम फिर सरकशी की तरह मुड़े, उदना हम भी सजा के लिए मुड़ाएंगे। वजाल्ला जहन्नम लिल काफिरीन हसीरा, ये तो दुनिया की सजा है जो कभी होती है कभी नहीं, लेकिन हमने जहन्नम काफिरों के लिए घेरने वाली जगह बनाई है, उसमें जब चले जाएंगे तो फिर कभी निकलना नसीब न होगा। दुनिया की सजाएं तो आती जाती हैं, पर जहन्नम की सजा जब होगी ना तो फिर वो क्या है, फिर उससे निकलना यानी नसीब नहीं होगा। तो ये दो वाकयात बनी इसराइल के अल्लाह ताला ने जो पेशीन गुई के तौर पे तौरात में नाजिल किए थे, ये इन पे आए, लेकिन ये है कि बस वो बदकिस्मती का कोई इलाज नहीं, ये कौम आज तक जो है ना राय रास्त पे नहीं। फिर वो दौर आया जब इस्लाम दुनिया में आया, जब आका जब मदीना में गए तो उस वक्त ये बिखरे हुए लोग मदीना में भी थे, खैबर में भी थे, मुख्तलिफ इलाकों में थे। तो फिर अल्लाह ताला ने हुजूर अलैहिस्सलाम और इस्लाम के जैसे इनको सजा दी, वहां भी साथ से करते थे, फिर मदीना से इनको निकलना हुआ, फिर खैबर में गए, फिर खैबर से निकलना पड़ा, फिर शाम गए, फिर शाम से निकाले गए, तो इनकी हिस्ट्री ही ये, जिस कौम में जाते हैं उस कौम को तंग करते हैं, वो कौम इनको निकालती है। अब देखिए यहाँ क्या बनता है, अभी तो इन्होंने हाथ रखा हुआ है, सरपरस्ती कर रहे हैं, लेकिन एक न एक दिन इन ये भी कहेंगे बिस्तरा गोल को, ये होना, ये तो इनकी हिस्ट्री है।
जिस कौम में गए, जिस मुल्क में गए, उनको चैन से नहीं रहने दिया। फिर जर्मन वालों ने क्या किया? लेकिन फिर भी नहीं सुनते। चलिए, सुभानक अल्लाहुम्मा वबिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।